नमस्कार जी, उपकार योगा पर आपका स्वागत है। मेरा नाम दिनेश है। दोस्तों, आज हम चर्चा करने वाले हैं जिन बहनों और भाइयों को गले में और छाती में कफ जमा रहता है। इसकी वजह लगातार जुकाम भी हो सकता है, खांसी भी हो सकती है, हमारा लाइफस्टाइल भी गलत हो सकती है, गलत खान-पान हो सकता है। उसकी वजह से हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर हो जाती है और फेफड़ों की कार्य क्षमता कमज़ोर हो जाती है। उसकी वजह से कफ को निकालने में, कफ को पास आउट करने में हमें परेशानी होती है। जो अस्थमैटिक पेशेंट होते हैं, इस स्थिति में उनको ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है। लेकिन योग में इस बीमारी का सटीक एवं पूर्ण इलाज बताया गया है। मैं आज आपको 2 प्राणायाम ऐसे बताने वाला हूँ, अगर आप निरंतर उनका अभ्यास करेंगे, तो आपके छाती में और गले में जमा बलगम सारा बाहर निकलेगा। उसके साथ-साथ मैं आपको एक ऐसी होम रेमेडी बताने वाला हूँ, जो हमारे पूर्वज, हमारे बड़े बुजुर्ग हमेशा से इसको प्रयोग में लेते आए हैं। पारंपरिक तरीका है, पारंपरिक रेमेडी है, इसके कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं हैं। छोटे बच्चे, बड़े सब इसको ले सकते हैं। सबसे पहले हम रेमेडी की बात करते हैं। वो आपको कहीं बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, वो आपकी रसोई घर में ही उपलब्ध है। सौंठ पाउडर, ड्राई जिंजर पाउडर, काली मिर्च और शहद, ये 3 चीज़ इसमें काम आने वाली है। इसको बनाने का तरीका ये है कि आप आधा चम्मच, छोटी आधा चम्मच सौंठ पाउडर लीजिए, उसमें चुटकी भर आप काली मिर्च डालिए और 2 चम्मच शहद डालकर आप उसका पेस्ट बना लीजिए। जब ये आपको रात को सोते वक़्त आपको प्रयोग में लेनी है। जब आप सोएं तब आप इसको खा लें, इसको प्रयोग कर लें। लेकिन आप ये सुनिश्चित कर लें, इसको खाने के बाद आपको पानी नहीं पीना है। जो भी पानी पीना है आप पहले ही पानी पी लीजिए। सौंठ और काली मिर्च आपके गले की और फेफड़ों की सूजन को कम करेगी और शहद एंटीबायोटिक का काम करेगा, जो आपके जमे हुए कफ को लूज करेगा और आपको कफ निकालने में आसानी होगी। जो छोटे बच्चे हैं, 10 से 15 साल तक के बच्चे हैं, वो इस मात्रा को आधा करके लें और जो 5 से 10 साल के बच्चे हैं, वो इसको चौथाई मात्रा में ले सकते हैं। जो शुगर के पेशेंट हैं, वो ये सुनिश्चित कर लें कि शहद लेने से पहले वो देख लें कि उनकी शुगर कंट्रोल में है या नहीं है। अब हम बात करते हैं 2 प्राणायाम की। प्राणायाम, इसमें एक कपालभाति करेंगे हम, एक होती है पलावन। हम पहले कपालभाति करते हैं। कपालभाति के हम 20-20 के हिस्से में 5 बार स्ट्रोक लगाएंगे, 20-20 करके, यानी टोटल 100 स्ट्रोक लगाते हैं। उनको हम 20-20 के हिस्सों में बांट लेते हैं। उसके बाद हम पलावन करेंगे। पहले हम कपालभाति करते हैं। पालथी मारकर बैठना है आपको। अपने दोनों हाथों को अपने घुटनों पर रखना है और इनहेल करना है, यानी श्वास अंदर लेनी है और श्वास को झटके से बाहर छोड़ना है। देखिए, ऐसे करते हैं। ये है। आपका जब दूसरा स्ट्रोक तब लगाइए जब आपका पेट सामान्य स्थिति में वापस आ जाए। अब हम 20 स्ट्रोक लगाते हैं कपालभाति के, उसके बाद हम प्लावन करेंगे। पहले हम कपालभाति करते हैं। इन बिटवीन अगर आपका कफ बाहर आता है तो आप खड़े होकर पहले कफ पास कीजिए, उसके बाद में फिर बैठकर आप कपालभाति स्टार्ट कर सकते हैं। 20 स्ट्रोक लगाने के बाद हमें पलावन करनी है। पलावन ऐसा प्राणायाम है कि वह आपको कफ को निकालने में आपके लिए बड़ी आसानी कर देगा। इसमें हम घूट-घूट करके श्वास पीते हैं, जैसे घूट-घूट करके हम पानी पीते हैं हम, ऐसे घूट-घूट करके हमें श्वास लेनी है, श्वास से पेट भरना है अपना, फिर हमें थोड़ी देर रुकना है, श्वास को अंदर रोकना है पेट में और फिर झटके से श्वास को गर्दन नीची करके, पूरा मुँह खोल के, पूरा गला खोल के, जीभ बाहर निकाल के हमें श्वास एक झटके से छोड़नी है। मैं आपको करके दिखाता हूँ, देखिए।
घूट घूट करके श्वास पीना है, श्वास को फिर रोकना है, गर्दन नीची करके, पूरा गला खोल के, पूरा मुंह खोल के, जिह्वा बाहर निकाल के हमें एक झटके से श्वास को छोड़ना है। एक बार हम फिर देखते हैं। सांस को पूरा बाहर निकालना है। मैं आपको फिर याद दिलवा दूं, अगर इन बिटवीन आपको कब बाहर आता है तो आप खड़े होकर पहले कब पास कीजिए, उसके बाद फिर बैठ के फिर आप प्राणायाम कीजिए। इस तरह करके आपको 20 टोक कपालभाति के, फिर एक बार पलावन, फिर 20 टोक कपालभाति के, फिर एक बार पलावन, ऐसे आपको 5 साइकिल करनी है। अगर आप इसको रेगुलर करेंगे, नित्य करेंगे, नियम से करेंगे, तो आपको जुखाम और खांसी की समस्या से निजात मिलेगी। आपको गले में और छाती में कभी कफ जमा नहीं होगा। ये आप सुनिश्चित कर लीजिए कि आप इसको निरंतर करें। योग करते रहें, अपने लाइफस्टाइल में सुधार रखें। आप सभी स्वस्थ रहें, मस्त रहें, बिंदास रहें। ये वीडियो आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। अगली वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए मुझे आज्ञा दीजिए। जय हिंद, जय भारत, जय राम जी की।